It's my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying. आज गब्बर के नेल पेंट लगाएंगे हम। मेरा भी वही काम है। I am also do this only. गब्बर कौन सा कलर लगवाएगा? ये वाला लगाएंगे गब्बर के कलर। नेल पेंट रुक जा, बैठ जा, बैठो, सिट सिट सिट, इधर आओ। बाबू ये लड़कियों का कलर लगवा रहा है, इसको लड़कियों के कलर बहुत पसंद। क्या बढ़िया था गुरु। सजना है इसको कोको के लिए। इसका एक और नाखून है। हाँ अच्छा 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 अच्छा। गब्बर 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 के पीछे के पैरों में लगाएंगे अब नेल पेंट। और मस्त में कैश करेंगे। पैसा ही पैसा हो। गब्बर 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 जा, बैठ जा बैठ जा, बैठो बैठो, चुप। लास्ट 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 गब्बर लास्ट। वो वाला अरे इधर वाला, छुपाने का नहीं यार, क्या बोलेंगे लोग। गब्बर शर्माए मत। ये गब्बर के पैरों में नेल पेंट लग गया है। अब इस कोको का नंबर है, अब कोको लगवाइए अपने दोनों आगे वाले हाथों पे नेल पेंट। है ना कोको, नाटक मत कर रहा हो, पता है नाटक करेगी। एक्शन! कोको भी लगा लेगी। कोको अच्छी बच्ची, कोको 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 कोको, चुप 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 हो जाओ। कोको रुक जा कोको रुक जा, रुको। लास्ट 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 लास्ट। ये कोको के भी लग गई है नेल पेंट।